हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल है आप सबके। यार अभी आप मुझे देख सकते हैं कि मैं हूँ स्कूल की यूनिफॉर्म में, क्योंकि अभी टाइम है स्कूल जाने का। और अभी मैं जैसे ही छत पे आया ना, तो आप मौसम चेक करें। यहाँ पर बहुत तेज़ ही बारिश हो रही है। आप मेरे यूनिफॉर्म को देख कर बताओ कि कितनी तेज़ बारिश है। और आप वो छोड़ो, घड़ी चेक करो। शशके हैं भाई, शशके। ये वो घड़ी है ना जो अगले हफ्ते सलमान खान और रोनाल्डो का जो शो था ना दुबई में, तो वहाँ पर आपके भाई को भी बुलाया था। जलवा है हमारा। आपका भाई फ्रंट सीट पे बैठा था, और जैसे ही रोनाल्डो ने घड़ी मुझे गिफ्ट कर दी, तो अम्मी ने लात को मार के मुझे नींद से उठा दिया। ठीक से सपना भी देखने नहीं देते, कैसे लोग हैं ये। अच्छा, तो वो छोड़ो। आज मेरा सेकंड आई थिंक थर्ड पेपर है। हाँ, मेरा थर्ड पेपर है केमिस्ट्री का, नहीं उर्दू का, नहीं केमिस्ट्री का। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। हाँ, उर्दू का सोच वो असल नाम मैंने याद किया, वरना मुझे पता है। तो आज है जुम्मे का दिन, और अभी 2 मिनट में स्कूल की वैन आने वाली है। बारिश बहुत तेज़ है, मैं गीला हो रहा हूँ, तो आपको मैं मिलता हूँ स्कूल में। तो एक बात अच्छा हुआ कि आज था बारिश, और बारिश की वजह से ना हमें बिठाया गया क्लास में, क्योंकि हम अक्सर पेपर हॉल में करते हैं। तो आज हमें बिठाया गया क्लास में, और ये सबसे अच्छी बात है क्योंकि हमें मिल रहा है नकल का मौका। तो हमें चीटिंग का मौका मिल गया, और क्लास में क्योंकि टीचर आ जा भी नहीं सकते, तो मज़े। तो स्कूल से अभी मैं आ गया था, और अभी हम जुम्मे की नमाज़ के लिए गए थे। तो आप बारिश को देख सकते हो, क्या बारिश है। ना बारिश चुप होने का नाम ले रहा है, और ना ये कुछ खर्चा वर्चा करने का नाम ले रहा है। ये देखो, इसको मैंने लिफ्ट दे के बहुत बड़ा एहसान किया है। अच्छा, तो कुछ बोलोगे? मैं बोलूँगा कि चलो चलते कुछ खाने पीने। अच्छा, और कोई काम है खाने पीने के सिवा? खाने पीने के सिवा है मूवी देखना और रेस्ट करना। अच्छा, तो यार चलो। तो ऐसे ही ना, सुबह जो मैंने जो क्लास में वीडियो में दिखाया है ना, वो उसके बाद जैसे ही मैंने वीडियो बंद की, उसके बाद मेरा मोबाइल छीन लिया गया मुझसे। वो जो हमारा टीचर था ना, उसने मुझसे मोबाइल ले लिया। तो उसके बाद मैं वीडियो नहीं कर पाया, और अभी जैसे ही मैंने नमाज के टाइम वीडियो नहीं कर पाया, क्योंकि उस टाइम बारिश बहुत तेज़ थी, और अभी उतनी नहीं है। तो हम आपसे मिलते हैं बाद में। ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है? हमें शेर को डरा के दिखा। यार वो आदमी देख रहा है मुझे। यार इस बारिश में बंदा क्या है। हेलो जी, ये डगी भाई का फैन है। ये पेशावर के बारिश है, तो हमें बर्बाद कर रही है। यार मेरा तो सारे कपड़े गीले हो गए, मेरा कोट भी गीले हो गए। यार दिल चाहता है कि बस गर्म कंबल में अंदर चले जाऊँ। कसम से बहुत सर्दी लग रही है, और भूख से नहीं है, मेरे दिल में, मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। इसको भूख खाने के से और कुछ आता ही नहीं, इसलिए बोल रहा है। इस दुनिया में तो सिर्फ खाना ही खाना है, और क्या है। अच्छा, और क्या है, और सारे ये यहाँ पे पागल हो गया है। ये मेरा दूसरा कज़न है। क्या हाल है? वो जोड़ियो। अच्छा, तुम मुझे इधर आओ। तुम इसके बारे में मुझे कुछ बताओ। ये हाँ, 2 नंबर का बच्चा है। इसके गांड देखो। बड़ा हरामी हो बेटा। ये सबसे अच्छा है ये वाला। दिस इज योर लाइफ। ये सबसे छोटा है। अच्छा, गुलजेब आओ, इसके बारे में कुछ बोल दो। इसका गन बहुत बड़ा हो गया। ये ना आप लोग देख सकते हैं ना, ये उसका छोटा भाई, लेकिन ये बड़ा होशियार, दिमाग से बहुत होशियार। वो जो है ना, वो माशाल्लाह, तो कहो ना। क्या नाम है उस ऐप का? ये जो ऐप यूज करे, इसका क्या नाम है? इसका नाम है, नहीं, ये कौन सा ऐप है? ये नहीं, ये जो इसमें बात कर रहा है। ये बहुत कमीना ऐप है। अच्छा, तो ये सारा दिन क्यों बातें करता है उसमें? ये हमारा सारा दिन मजा खाता है, फिर इसको क्या कहे। अच्छा, दिमाग खाता है। आप देख सकते हो ना कि एक्सक्यूज मी भाई। यार यार कोई अच्छी चीज खाएंगे बस नको। अच्छा, अतीक भाई, आप इसके बारे में कुछ बोल दो ना।
उसने क्या बोला? don't have any words. ओह इंग्लिश के अच्छा अच्छा गुलज़ार देख तो मेरे पास सब लोग हम इग्नोर कर रहे हैं हालांकि बंदों क्या मैं ऐसा हूँ? कैमरा मेरे चले तरफ मसला नहीं है मसला ये बहुत कमीना है। कैसे हो आप सब बराए मेहरबानी करो। ठीक है ऐसे बात मत करो। इसको किसी जगह पे पना दो। नहीं इसको जेएस के मुर्दा खाने में रखते हैं। शाओलिक से मुझ को लाए। शावली अच्छा इसको अल्हम्दुलिल्लाह कुछ तो बोला ना यार, तुम्हारा भाई है। पागलों का बड़ा भाई है। नहीं तो गाइस आप लोग ये देख सकते हो ना इसकी अच्छा बात तो आप लोग देख सकते हैं ना, वो देखो वो यार इस सर्दी में तो आप लोग देख सकते हैं मेरे दादाजी की फोटो दिखाओ, मेरे दादाजी की फोटो दिखाओ ना, ये तुम्हारे हाथ में ले लो। ये मेरे दादाजी की फ़ोटो, मजाक को दादाजी की फ़ोटो नहीं है, ये टीवी बंद। तो यार आज है सेकेंड डे और आज है संडे। मैंने व्लॉग स्टार्ट किया था फ्राइडे के दिन। अच्छा तुम आप लोग मेरे आइज़ को चेक करो, क्या डेवल आइज़ है या नहीं डेवल आइज़। अच्छा तो अभी ना तो ये बात है कि फ्राइडे के दिन बारिश बहुत तेज़ थी और बहुत सर्दी भी थी तो व्लॉग नहीं बन पाया। सैटरडे के दिन मुझे टाइम नहीं मिला और आज है संडे में जा रहा हूँ कारखानों, तो मैंने कहा व्लॉग ही बना लेते हैं। अच्छा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना मेरे आइज़ कैसे लग रहे हैं। यार ये लेंस है और मुझे किसी ने गिफ्ट करा है तो उसने कहा पहन लो और मैंने कहा चलो हम पहनते हैं। फ्री की चीज़ों हम इस्तेमाल ना करें ऐसा हो ही नहीं सकता। तो मैं जा रहा हूँ कारखानों और मैं आपको मिलता हूँ वहीं पे। तो लेट्स गो। मैं ना अभी आया हूँ रास्ते से, तो तुम्हें पता है कि मैं वैसे आया तो मैंने इसको कॉल किया कि भाई यार तू कहाँ है, तो ये कह रहा है कि तू मत आ मैं खुद आता हूँ। ये इस तरह तुम लोगों को पता है कि इस तरह भाइयों को रखना ही नहीं चाहिए। आप लोग बराए मेहरबानी इनको निकाले। ये शक्ल से ही आप लोग देख रहे हैं कि किस तरह के गुंडा लग रहा है। तो तुम मुझे बताओ तुम क्यों इतना घटिया तोप करता है, घटिया। तुम अंडे वाला बर्गर मांगते हो? हाँ तुम इस तरह क्यों करता है तुम्हें? तो आप लोगों को पता है ना कि मैं उठता ही लेट हूँ तो मैं क्या करूँ, खान का बेटा हूँ तो इस तरह तो करना पड़ता है। तो ये इसको देखो, इसको बंदा भाई के लिए क्या करता हूँ। ये बक मुझे क्या परवाह। तो ये मुझे कोड वर्ड में बोल रहा है ना कि व्लॉग बंद करो मैं तुम्हें मारूंगा, तो ये मुझे सारी धमकी दे रहा है और मैं इसकी धमकियों से नहीं डरता। तो आप लोग खुद ही बताओ इस तरह क्यों करता है यार, तुम क्यों करते हो इस तरह? क्योंकि मैं वहां से ना इसके लिए मैं यहाँ आता हूँ और ये जो है ना ये मुझे कहता है कि तू मत आ। मत आओ अभी भी कह रहा हूँ मत आओ। ऐसा क्यों करते हो भाई? बच्चे को रुलाएगा क्या? तुम लोगों को पता है ना यहाँ पे मेरे डेवल आइस के पीछे बातें हो रही है। ये इसका दोस्त है तो ना, तो ये उसकी साइड ले रहा। भाई तू उसकी साइड क्यों ले रहा है? तू 10 रुपए मुझसे ले रहा है। आपका साइड ले रहा हूँ। हाँ तू मेरा साइड लेगा। ये असल में ना ये ब्लॉगिंग से बहुत डरता है। तुम लोगों को पता है ना कि इसको मैं हमेशा एक कैमरा दिखा के इसको मैं धमकी देता हूँ। इसको मैं लूट भी सकता हूँ, कैमरा दिखा के लूट भी सकता हूँ। हाँ क्या लूटोगे? इसकी जेब में 10 रुपए का तुरतुरे लोगे? 10 भी कम है वो। 10 रुपए का तुरतुरे लोगे इसकी जेब से? यार तुम्हारी ये बेइज्जती है, तुम इसको कुछ बोलते नहीं। क्या गजब बेइज्जती है यार, मैं व्लॉग नहीं बना रहा यार। जब आप लोग ना कभी कारखाना आओ ना तो यहाँ का कहवा ज़रूर चेक करना, क्योंकि यहाँ का कहवा कि पहले जो उसमें जो गंदगी होती है ना उसी की तो मज़ा होता है ना। तो आप लोग ज़रूर चेक करें यहाँ का कहवा और इस इंसान के पास बिल्कुल मत आए। क्योंकि ये तुम्हारा नाम क्या था? मेरा नाम तावड़े नाम तो नाम नहीं था, पता नहीं क्या। अच्छा तो इसको इग्नोर करो आप, ज़्यादा से ज़्यादा इन लोगों को इग्नोर क्या करो। सही आप खावा पे ध्यान दो। मेरे साथ फिर आए हैं 2 मड़वीसी पश्तो में मड़वीसी को क्या कहते तुम लोग को पता है? पश्तो में नहीं, उर्दू में
सखी हंसी। अच्छा आज आपको पता है असमत कुछ बोलेगा। असमत कुछ बोलो। ये असमत है गलत। ये है पाकिस्तान का फ्यूचर। गुड शॉट। पाकिस्तान का फ्यूचर गुड शॉट। तो मैं यहाँ पे आया हूँ। अरे कहना क्या चाहते हो? कुछ नहीं। अच्छा आज न्यू कंटेंट में लाया हूँ आपके लिए कि असमत आज कुछ बोलेगा बड़ा स्नैक्सी टाइप का। बोलो। आज हम जा रहे हैं घर बस। हाँ असमत को गाड़ी ने मारा था। नहीं तुमने गाड़ी को मारा था। नहीं नहीं यार, मुझे मोटरसाइकिल से एक्सीडेंट। हाँ असमत का एक कार पे मारा था, प्लाट पे मारा था। असमत का एक पैर डिसेबल हो गया था। नहीं नहीं बाबा, और- इसको मारा था, लेकिन कौन से कमरे में मारा था वो कमरा मुझे याद नहीं आ रहा। ये तो भाई ने बड़ा ये जगह आप लोग जानते हो नायाब ड्राई फ्रूट। टिकटॉक में जो इसके 1.6 फॉलोअर्स है ना, फेक नहीं है। तो ये बात है ना कि इसको गाड़ी मार, आप लोग इसके लिए दुआ करो क्योंकि उस जिस गाड़ी वाले ने मारा था उसको इसलिए पैसे दिए थे कि इसको मारो, क्योंकि कल का ये इसको तनख्वाह का दिन था। नहीं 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 नहीं, जिस गाड़ी ने मारा था उसको इसने 100 रुपये दिया था ताकि ये छुट्टी कर सके। अल्लाह ना करे मेरे अंकल का, इसके अंकल का लुल्ली का ऑपरेशन था, लुल्ली उसका काम नहीं कर रहा था। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोंडा। मैंने इसके लिए ये हमने मैंने इसके लिए गाड़ी लिया, इसको इस पे बिठाएंगे, अच्छा घर पहुंचाएंगे। तो हम आए हैं यहाँ पे टॉय शॉप में। यहाँ पे एक रिमोट कंट्रोल कार चाहिए था, तो ये वाला देख दिया। वाओ, इसकी क्या दादी सुमर स्पीड भाई, इसकी क्या स्पीड होगी? ऐसे 200 300 हाइब्रिड है। ये तो हमको भी पता नहीं है। इसको अगर पता होगा तो ये चलाता। ये मोटरवे पे चलता है, मोटरवे पे चलता है, वो मोटर पे चलता है ना। तो मोटर में हमें ले जाएगा इस्लामाबाद। ए आसमान इधर आओ, जी, ये मोटरवे पे चलता है, तुम जाना चाहोगे? वो क्यों नहीं यार, तुम कहाँ पे बैठोगे? घर में नहीं। इसको देखो कहाँ बैठो, कंटेंट को खराब करता है। बिठाएंगे। अच्छा तुम एक काम करो ना, वो भी दिखाओ, ये वो देख वाला। सकते हो, ये हाँ। सिक्के टोपी की तरह इसके यहाँ पे बिठाएंगे। ये तो ब्याह ही है। बैठ लो। हम इसको ब्याह ये देखो ये। आ जाओ। मैंने तस्वीर मारने के लगे, इसने तो तुम्हारी ले ली। जल्दी कर। अच्छा तो दूसरी गाड़ी दिखाओ, जा रहे वो रेड वाला, स्लो वाला दिखाओ। असमत तुम्हारे लिए ये सही है। ये असमत की वाइफ है, हमने इसको बंद कर दिया है। ये इतना सूखा क्यों है? इसको इसने काला नहीं दिया है, इसने काला नहीं दिया, सब सेंजी से इसको बड़ा किया। तो वो काला देखो, काला। अनबॉक्सिंग को देखो यार। और तो अभी अनबॉक्सिंग करे BMW। आ जाओ तेरे बीवी बन नहीं है ये। सिंगल लोग। सिंगल, हम इसी पे काम चलाएंगे। रात को फिर मिलेंगे 2 बजे। वो छोटे ना यार ये क्या है? कहते हैं, जब तू लड़की को पसंद करे तो उसमें क्या देखते हैं? कहते हैं लड़की की मम्मी। मम्मी कौन सा? मम्मी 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 मम्मी। मॉम को वो मम्मी बोलता था, वो पिल्ले वाला नहीं, पिल्ले 1 2 3 पिल्ले। ओ इट्स लाइक अ स्पोर्ट्स कार। ठेंग ठेंग। इसकी रिव्यू दे दो सामने से, बड़ा कर। अभी इसकी सिनेमैटिक शॉट पर चेक करना। तो अभी यहाँ पे इनका और इनका रेस होने वाला है। फेरारी वर्सेस तुम्हारा क्या है? BMW। बुगाटी ना, गाड़ी नहीं है। BMW है यार, टेस्ला टेस्ला टेस्ला। कसम से मुझे वो इलोन मस्क पसंद नहीं है टेस्ला। तो इसको एलोन मस्क पसंद नहीं है क्या? एलोन मस्क इसको पसंद है क्या? वो तो मैं अपने बीवी की बजाय रख क्या? लेगा। तुम्हारे टूथपेस्ट में नमक है? हाँ बहुत नमक है। ये तो ना घटिया है। अभी रेस स्टार्ट भी करो ना यार, तुम दोनों क्या कर रहे तो हो? चलते हैं बिना बकचोदी के। चलते हैं अभी यहाँ पे रेस होने वाला। 3 2 गो। वो टेस्ला आ गया। अला चलो असमान, चलो शबा
ये किस तरह रेस है? अले ए मसी सबर कर, सबर, आ जाओ भाई। ये किस तरह रेस है ये तो 2 सेंटीमीटर पर कम कर रहे हैं। यार? ये इसका 2 सेंटीमीटर से आगे नहीं जा रहा है, क्या करें? तो ये हुआ कि हमने ये वाला डन कर दिया। किसकी गाड़ी थी? इनकी गाड़ी थी, जो कि रेस हार गए, गाड़ी को उठा के भगा रहे थे। आज के लिए इतना ही व्लॉग था, और अगर आपको व्लॉग पसंद है, ब्रांडेड कार ले ये ले रहा हूँ। ये रहेगा। ये आपने बच्चे ये कौन सा है? BMW या टेस्ला? नहीं मैं इसको फेरारी। हाँ बुगाटी ना बुगाटी। तो इसको बुगाड़ी किसी और को चाहते ही नहीं है। 300 वाला बुगाटी कहाँ से आ गया? नहीं, तुम ये बताओ, तुम इस पे करोगे क्या? नहीं ये छोटे भाई के लिए। अच्छा, वो रेसिंग करेगा हाँ वो कराची लाहौर में। इंशाल्लाह। अच्छा चलो पास आ जाओ, व्लॉग एंड करें। तो आज के लिए इतना ही व्लॉग था, और ये दोनों को मैं इसलिए लेता हूँ क्योंकि मेरे पास कोई कंटेंट में नहीं है, तो इसी को मैं मुफ्त 10 रुपये में इसको लेता हूँ। 15 झूठ बोल। इसको बोलो आप इलाज करें। तो हम मिलते हैं अगले व्लॉग में। ओके बाबा।